हेलो फ्रेंड्स, नेशनल पीसी के यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। मैं हूं प्रसन्नजीत और आज बात करेंगे एक बेहतरीन प्रोडक्ट की, जो है आसूस का ROG गेमिंग की कैप सेट। ये की कैप सेट आप किसी भी चेरी MX गेमिंग जो कीबोर्ड है उसके ऊपर यूज कर सकते हैं। चलिए इस वीडियो में इस प्रोडक्ट का हम लोग अनबॉक्सिंग करते हैं और इसका लुक्स कैसे बढ़ेगा आपको कीबोर्ड में लगाने के बाद वो भी आपको दिखाते हैं। आसूस ROG गेमिंग की कैप सेट, देखिए खूबसूरत सा पैकेजिंग है ब्लैक कलर का। बैक साइड में कुछ फीचर्स इसका मेंशन है, जैसे कि जो मैंने बता दिया आपको, कंपेटेबल विथ ऑल चेरी मैकेनिकल स्विचेस। सारे मैकेनिकल स्विच जो चेरी का है उसके साथ कंपेटेबल है। एक आपका स्पेशल की है जो लेफ्ट साइड आपके एस्केप की के पास में होगा, वो देखिए एक मेटल एलॉय की कैप है और इसमें ROG का लोगो है रेड कलर का, तो बहुत सी खूबसूरत सा लुक आपका बढ़ जाएगा। बाकी जो आपका जो की है, आपका जो 7 की है, इसमें आपका ROG का लोगो ग्लो होगा। तो चलिए इसको अनबॉक्सिंग करते हैं और एक्चुअल में की कैसा है वो भी आपको दिखाते हैं। आसूस ROG का लोगो है, एक आपका सिल्वर एक ब्लैक कलर का, और ये सेल्फ एडेसिव है, तो आप इसको चाहे तो इसको निकाल के किसी भी सरफेस पे लगा सकते हैं। नॉर्मली क्या करते हैं, कैबिनेट के ऊपर ही सब लोग लगाते हैं, तो आपका लुक्स बहुत ही बढ़ जाता है। नेक्स्ट देखिए, ये जो है ये आपका की रिमूवर है। ये जो आपका की है, आपका मैकेनिकल जो स्विच आता है तो उसके ऊपर लग जाएगा, तो उसको खोलने के लिए आप इसको यूज़ कर सकते हैं। ये हो गया आपका एस्केप की, ये मेटल का है। ये देखिए ROG का लोगो है, कितना अच्छा लुक्स है इसका। बाकी जो की है ये आपका मेंशन है कौन सा की में आपको इसको रिप्लेस करना है। ये रिटर्न है क्योंकि आपका ये जो लोगो है, ये आपका ROG का जो आई है उस आई का लोगो है, तो ये आपका बिल्कुल दिख जाएगा। चलिए इसको अभी हम लोग एक एक करके बाहर में निकालते हैं। ये जो की है, इसका जो टेक्सचर है ये थोड़ा आपका रफ टेक्सचर है, क्योंकि गेम खेलने के टाइम में अगर आपको स्मूथ है ना तो आपको थोड़ा स्लिप होने का चांसेस है, तो इसलिए स्पेशली आपका गेम के लिए बना हुआ है, क्योंकि इसका जो टेक्सचर को है और ये थोड़ा रफ है। तो ये सारे की को रिप्लेस करने के लिए हम लोग अभी जो कीबोर्ड यूज़ करेंगे वो भी एक चेरी MX का कीबोर्ड है, ये आसूस का। ये हर एक जो की है ये आपका चेरी MX का की है और स्पेशली रेड की है। तो आप इसको रिप्लेस करके मैं आपको दिखाता हूँ कैसे आप इसको यूज़ कर सकते हैं। ये हो गया आपका एस्केप की। तो आप इसको ऐसे करके इसको ओपन कर सकते हैं आसानी से। इसको इंस्टॉल करना एकदम सिंपल है, बस आपको इसे प्रेस करना है। अभी आप देखिए आपका जो भी की है इसके ऊपर देखिए, यहाँ पे आपका एक ROG का जो आई होता है, ये देखिए आपका आई एक दिख रहा है यहाँ पे, और जो एस्केप बटन है ये आपका देखिए बिल्कुल रेड कलर का एक ROG का लोगो है। तो आप जब इसको गेम खेलेंगे, नॉर्मल जो की का सरफेस है ये थोड़ा आपका स्मूथ सरफेस होता है, लेकिन ये जो आपका जो भी है आपका WASD जो मेनली स्पेशली यूज़ होता है गेम के लिए, उसके साथ साथ जो QER, ये मेनली ये जो 7 की ज़्यादा यूज़ होता है गेम खेलने के टाइम में। तो आप जब इसको नहीं देख के भी आप इसके ऊपर उंगलियाँ रखेंगे तो ये आपको रफ हो जाएगा, तो ये आप आसानी से आप गेम खेलने के टाइम में आपको कोई भी चांसेस नहीं है जो ये स्लिप हो जाएगा या मिस हो जाएगा। बाकी इसका जो एस्केप की है ये भी बहुत बढ़िया है, तो मैं हाईली रिकमेंड करता हूँ आप लोगों को जो गेम खेलने के लिए कीबोर्ड यूज़ करते हैं, जो मैकेनिकल कीबोर्ड अभी ट्रेंड में आ गया है, तो नॉर्मल की के को रिप्लेस करके आपका जो ज़्यादा की यूज़ होता है तो आप इसको रिप्लेस कर सकते हैं। आपका लुक्स भी बढ़ जाएगा, आपको गेम खेलने के टाइम में आपको आसानी भी होगा। आसूस ROG गेमिंग की कैप सेट, इस प्रोडक्ट के बेस्ट डील के लिए नीचे दिए लिंक पे विजिट कीजिए। वीडियो पसंद आए तो लाइक एंड शेयर जरूर कीजिए। नया वीडियोस और अपडेट्स के लिए नेशनल पीसी चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। इस प्रोडक्ट के बारे में अगर आपको कोई भी क्वेश्चन है तो कमेंट्स पे जरूर लिखिए।